Good morning, student. How are you? Class UKG. Today I am going to read your picture dictionary book. Our lesson name is ANIMAL. Animal. BABIES. Babies. Animals. Babies. Animal means क्या है? जानवर या पशु. Babies means क्या है? बच्चा. तो एनिमल्स की बेबी के बारे में इस लेसन में जानेंगे. जो एनिमल्स जानवर की जो बच्चा है उनके बारे में. ठीक है. तो देखिए इसमें एक पिक्चर दिया है. एक किस चीज़ का पिक्चर आप लोग तो पहचान रहे हो. इनके देखिए छोटे छोटे बच्चे हैं. तो क्या है? HEN. हैन. हैन मीन्स मुर्गी. हैन मीन्स क्या है? मुर्गी. CHICK. चिक. चिक मीन्स चूजा. चिक मीन्स क्या है? चूजा. मुर्गी के बच्चों को हम लोग क्या बोलेंगे? चूजा. ओके. तो हैन की बच्चे को क्या बोलेंगे? चिक. नेक्स्ट देखिए इस पिक्चर में, ये तो आप लोग पहचान पा रहे हो ना. तो CAT. कैट. कैट मीन्स बिल्ली. KITTEN. किटन मीन्स बिल्ली का बच्चा. किटन मीन्स क्या है? बिल्ली का बच्चा. तो कैट की बच्चे को क्या बोलेंगे? बिल्ली की बच्चा. किटन. ठीक है. नेक्स्ट है, देखिए इसमें पिक्चर में देख पा रहे हैं आप लोग. DOG. डॉग. डॉग मीन्स कुत्ता. डॉग मीन्स क्या है? कुत्ता. PUPPY. पापी. पापी मीन्स क्या है? पापी मीन्स क्या है? कुत्ता के बच्चा, जिसको हम लोग पिल्ला भी कहते हैं. कुत्ता के बच्चे को क्या बोलते हैं? पिल्ला. ठीक है. HORSE. हॉर्स. हॉर्स मीन्स क्या है? घोड़ा. हॉर्स मीन्स क्या है? घोड़ा. FOAL. फॉल. फॉल मीन्स क्या होता है? घोड़ा के बच्चे को बोलेंगे. ठीक है. घोड़ा के बच्चे को क्या बोलेंगे? फॉल. नेक्स्ट इस पिक्चर में देख रहे हैं SHEEP. शीप. शीप मीन्स क्या है? शीप मीन्स होता है भेड़. शीप मीन्स क्या होता है? भेड़. LAMB. लैम. लैम मीन्स मेमना. भेड़ के बच्चे को भी क्या बोलेंगे हिंदी में? मेमना. तो शीप के बच्चे को क्या बोलेंगे? लैम. फिर देखिए इसमें KANGAROO. कैंगारू. कैंगारू मीन्स कैंगारू. JOEY. जोई. जोई मीन्स क्या है? कैंगारू का बच्चा. कैंगारू का बच्चा. ओके. अभी नेक्स्ट पेज में देखिए, इसमें देखिए आप लोग के पहचान रहे हो आप लोग ना. ELEPHANT. एलिफेंट. एलिफेंट मीन्स हाथी. एलिफेंट मीन्स क्या है? हाथी. CALF. काल्फ. काल्फ मीन्स हाथी का बच्चा. ठीक है. हाथी का बच्चा या बछेरा भी कहते हैं, लेकिन आप लोग हाथी का बच्चा कहेंगे. ठीक है. GOAT. गोट. गोट मीन्स क्या है? गोट मीन्स क्या होता है? बकरा. गोट मीन्स होता है बकरा. KID. किड. किड मीन्स बकरे का बच्चा. ठीक है. किड मीन्स बकरे का बच्चा. इसको मेमना भी कहते हैं. नेक्स्ट पिक्चर में देखिए, अभी आप लोग एलिफेंट के बच्चे को कल्फ पढ़े थे. तो देखिए काव के बच्चे को भी कल्फ कहा जाता है. COW. काव मीन्स गाय. CAL. काल्फ. काल्फ मीन्स क्या है? काल्फ मीन्स क्या होता है? बछेरा. ठीक है. काव मीन्स गाय और काल्फ मीन्स बछेरा. काव के बच्चे को बछेरा कहेंगे. फिर देखिए LION. लायन. लायन मीन्स शेर. लायन मीन्स क्या है? शेर. CUB. काब. काब मीन्स शेर का बच्चा. ठीक है. शेर का बच्चा. DEER. डेयर. डेयर. डेयर मीन्स क्या है? हिरन. डियर मीन्स क्या है? हिरन. FAWN. फाउन. फाउन मीन्स क्या है? हिरन की हिरनी का बच्चा. हिरनी का बच्चा. ठीक है. DUCK. डाक. डाक मीन्स क्या है? बतख. डाक मीन्स क्या है? बतख. DUCKLING. डाकलिंग मीन्स क्या होता है? बतख के बच्चा. डाकलिंग बोलेंगे. बतख के बच्चे को हम लोग डाकलिंग बोलेंगे. तो डाक के बच्चे को क्या बोलेंगे? डाकलिंग. ओके. तो देखिए पहला पेज में, फर्स्ट पेज में आपको इसमें कुछ दिया गया है. लेट अस डिस्कस. ठीक है. चलिए हम लोग कुछ चर्चा करते हैं. व्हाट इज द बेबी ऑफ ए लायन कॉल्ड. लायन के बेबी को हम लोग क्या बोलेंगे? काब. क्या बोलेंगे? काब. लैम इज द बेबी ऑफ व्हिच एनिमल्स. लैम कौन से एनिमल्स की बेबी है? शीप. कौन से एनिमल का? शीप. नेम द बेबी ऑफ हॉर्स.
हॉर्स की बेबी को क्या बोलेंगे? आप लोग देखिए इस पिक्चर में आप लोग पढ़े थे ना, हॉर्स की बेबी को क्या बोलेंगे? फॉल। क्या बोलेंगे? फॉल। नेक्स्ट है व्हिच एनिमल्स बेबीज इज योर फेवरेट वन। आपकी कौन सी एनिमल्स की बेबी को आपको बहुत पसंदीदा है, पसंद है? तो कौन सी बेबी बोलेंगे? आपकी प्रिय हैं। तो आपको जो बेबी के बच्चे प्रिय हुए, अगर आपकी किटन है तो किटन बोलेंगे, या तो चीक है तो चीक बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए दूसरा पेज में आपको दिया गया है डू यू नो। आप जानते हैं? एनिमल ऑल्सो टेक केयर देयर बेबीज एज वी ह्यूमन बींग डू। एनिमल्स क्या करते हैं? जानवर अपनी बेबी को, जो बच्चा है उनको इंसान जैसे अपने बच्चे को देखभाल करते हैं, बिल्कुल वैसे ही वो अपना बच्चे को देखभाल करते हैं। ठीक है। ड्यूरिंग देयर फर्स्ट वीक ऑफ लाइफ ए न्यू बॉर्न पापी इज स्पेंड ऑफ to 90% of its time asleep. During their first week of life, उनकी जीवन की पहला हफ्ता ये न्यू बॉर्न पापी, पापी मीन्स क्या है? पिल्ला, जो कुत्ता का बच्चा है, वो क्या है? पैदा होने के बाद एक हफ्ता वो क्या करते हैं? स्पेंड 90% ऑफ इट्स टाइम एस्लीप। वो सोते रहते हैं 90% समय, 1 वीक में 90% समय वो क्या करते हैं? सोता है। ठीक है। तो आज आपको इतना ही बताया गया है। ठीक है। दैट्स ऑल। थैंक यू।